Hi friends, I hope all of you are doing great. I am Gaurav and you're watching Gaurav Explores. Welcome to another video, friends. In this video, I will be discussing with you about my latest purchase, that is Motorola ZX Pro 55 inch UHD TV. And I was pretty confused about which TV to go for because there were so many options that I literally got confused. And I watched so many reviews, so many videos about all the TVs, and I literally had pain in my eyes and my head, and I just couldn't reach a buying decision. So I gradually cut down my choices and I zeroed upon this TV. This video into four sections. First is the looks department, because TV is something that you are going to watch daily, and this will stay in front of your eyes on the daily basis. So it needs to be good looking, and it doesn't need to, you know, look odd in your room wherever you're gonna place this. So looks are very important. Secondly, features. When you're buying a TV, after, you know, when you're upgrading or buying a new TV, you want more features in this. So features get very important. The most important thing, video and audio quality of this device. And fourth, the value for money. So friends, let's get started. So friends, let me first give you an overview about this TV. The dimensions of this TV are, this is a 55 inch UHD TV. So the dimensions, the width of this TV stands at 123 centimeters. This is 75 centimeters tall from the top to the bottom, this soundbar here. And when you would mount this TV would be 13 centimeters from the wall. So this distance would be 13 centimeters. So that would give you a very clear idea of how this TV will look on your wall and in your room. So this will give you a very good idea of how this TV will look. Actually, I don't have perfect lighting conditions for shooting the video because I'm shooting against the light, but this will give you an idea of how this TV will look. The looks of the TV are very good. It has very slim bezels, very slim bezels. So this TV does look good. I mean, I was very confused. I mean, in the as far as the looks department are concerned, because, you know, I thought that this soundbar won't look really good, and the other brands like Nokia and Hisense, they were offering the soundbar with fabric, and, you know, this soundbar runs in full length of the TV of Motorola Revo, Nokia and Hisense. So that looks premium, but, you know, this honestly doesn't look bad, and it looks better than, you know, it looks in pictures. So out of 5, I'm gonna give this TV 3.8 in looks department. This TV does look good, but this doesn't look, you know, very premium. It looks fine. I mean, you can live with that. Friends, now let's get down to the features. So basically, this TV comes with a remote, a very beautiful remote that has an IR blaster, and the remote is Bluetooth enabled. Also, this TV comes with a game controller. So that's an add-on with this TV. And basically, you know, as we move down this review and this video, I'll be giving you reasons why I went for this TV and all other choices, you know, were cut down. So basically, the goodies, I mean, that's one feature, that one thing that comes with this product that doesn't come with all other brands, and this definitely makes kids happy. So that's why it gets very important. Then guys, if we go down with the features, this TV comes with a 10-bit panel, which is basically not a 10-bit panel. It is an 8-bit panel. And maybe some dithering and all, and that's why they call it a 10-bit panel, but it's not a 10-bit, original 10-bit panel, though it covers wide color gamut. And this panel supports HDR10 Dolby Vision. It has LG IPS panel. So, you know, that's one thing that is very important. That was very important for me because, you know, LG is a very trusted brand, and LG being associated with this product, I mean, that gives you a lot of confidence in a product, because, you know, all the other companies, they don't declare what panel they are using, but Motorola declared that, you know, they mentioned in the specs that they are using LG panel. So that was something, you know, very a confidence booster for me, you know. And
I mean, I was left with no doubts as far as the panel are concerned. Then we spoke about this panel supports HDR10, Dolby Vision. It has a MediaTek chipset and a Mali G52 GPU. So, and it comes with what do you call it? An engine that compensates for motion blur. I don't know what exactly the name is. I think that is response time compensation engine. So that controls the motion blur when you're watching fast action scenes. So in it comes with Android 10. So there are so many features, you know. As far as the list of feature goes, I'm gonna give this TV 5 out of 5. Another very important thing that this TV comes with is a dual band Wi-Fi. And as we move ahead in this video, I'll tell you why the dual band Wi-Fi was so very important for me, and which was not there in the competition TVs, like, you know, let's say Nokia, Toshiba. I was speaking of the Motorola ZX 2019 model. Even that didn't have dual band Wi-Fi, so I cut down that TV from the list. And also, you know, other brands, there are so many brands to name off. So in the features department, I will give this TV 5 out of 5. And you know, this has Android 10 out of the box, so that is the bonus, because Android 10 is very fast, fluid, and you know, it supports all the latest codecs and all, so it's fantastic. सो फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं इसकी थर्ड चीज़ जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है हम जब टीवी खरीद रहे होते हैं. सो दैट इज़ वीडियो क्वालिटी एंड ऑडियो क्वालिटी. सो फ्रेंड्स, वीडियो क्वालिटी के बारे में जैसे ही LG IPS का नाम इसके साथ एसोसिएट हुआ तो मैं थोड़ा सा अश्योर हो गया था कि हाँ, इसकी वीडियो क्वालिटी बहुत अच्छी होगी. बट अगेन, यू नो, होता क्या है कि ये दिस इज़ एन ऑनलाइन प्रोडक्ट एंड यू डोंट गेट टू एक्सपीरियंस इट फर्स्ट हैंड. आप इसको स्टोर में जाके एक्सपीरियंस नहीं कर सकते. बट स्टिल, यू नो, दिस इज LG IPS, एक नाम इसके साथ जुड़ जाना ही एक मेरे लिए थोड़ा सा एक कॉन्फिडेंस बूस्टर हो गया था इस प्रोडक्ट के साथ. एंड देन, यू नो, व्हेन दिस टीवी केम, आई मीन बिफोर, यू नो, मेकिंग दिस डिसीजन, आई वेंट टू अ स्टोर एंड वहां पे मैंने देखा, आई मीन द डिफरेंसेस बिटवीन IPS TV एंड VA पैनल TV. तो एज एन जो VA पैनल का जो TV होता है उसके कलर्स इतने अननेचुरल और आई मीन इतने ज़्यादा सैचुरेटेड होते हैं कि एज एन यू मुझे वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा मेरे टेस्ट के हिसाब से. सो आई स्किप दी VA पैनल TV एंड आई वेंट फॉर एन IPS पैनल TV. सो इस टीवी की कलर रिप्रोडक्शन बैंग ऑन है, बहुत अच्छी है, बहुत नेचुरल कलर टोन्स आपको देखने को मिलती हैं. मेरे को थोड़ा सा जब ये इनिशियली आया था तो मेरे को ब्राइटनेस इसकी थोड़ी सी कम लगी थी, बट आई रियलाइज्ड कि इसकी जो जो मैं कंटेंट स्ट्रीम कर रहा था उसी की ब्राइटनेस कम है, तो इसलिए मेरे को थोड़ा सा इसकी ब्राइटनेस कम लगी. नहीं तो अदरवाइज पैनल की ब्राइटनेस 400 nits की ब्राइटनेस है इस पैनल की, बहुत ही अच्छी, यू नो, आपको वीडियो क्वालिटी ये डिलीवर करता है. साउंड डिपार्टमेंट में भी ये बहुत अच्छा है, बिकॉज मेरे को नहीं पता था कि कोक स्टूडियो को इस पे देखना, उस चैनल को इस टीवी पे देखना कितना अच्छा एक्सपीरियंस हो सकता है. तो ऑडियो एक्सपीरियंस मेरा इस टीवी से बहुत अच्छा रहा, वीडियो एक्सपीरियंस भी इस टीवी से मेरा बहुत अच्छा रहा. बाकी टीवीज का भी वीडियो एक्सपीरियंस डेफिनेटली बहुत अच्छा होगा, बिकॉज मैंने बहुत लोगों को सुना है कि नोकिया का और जो बाकी ब्रांड्स हैं, हाईसेंस वगैरह, इन सब की भी स्क्रीन बहुत अच्छी है. बट एज फार एज माई कलर टेस्ट इज कंसर्न, मेरे को थोड़ा सा VA पैनल में अननेचुरल शेड्स लगे देखने में. IPS पैनल एक बहुत ही, यू नो, न्यूट्रल कलर टोन्स देता है, जो जैसा मेरे को पसंद है. सो आई वेंट विद दिस टीवी. और अभी भी आप ये देखिए कि इस टीवी की ब्राइटनेस बिल्कुल भी कम नहीं है, एंड आई एम वॉचिंग दिस टीवी अगेंस्ट द लाइट. मेरे यहाँ पे लेफ्ट हैंड कॉर्नर पे एक LED ट्यूबलाइट है, वो जल रही है, और राइट नाउ आई एम रनिंग दिस टीवी एट 50% बैकलाइट. तो इस टीवी की ब्राइटनेस बिल्कुल भी कम नहीं है. मैं आपको इसमें अब विविड मोड या सिनेमैटिक मोड लगा के देखता हूँ, उसकी ब्राइटनेस और भी अच्छी हो जाएगी आपकी. ये देखिए, बहुत अच्छा ब्राइट हो जाता है मूवी मोड में. दिस इज द विविड मोड. इसमें कलर्स बहुत ज़्यादा
सैचुरेटेड टाइप से हो जाते हैं, वो मेरे को बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते. सो आई स्टिक विद दिस यूजर मोड. इसमें थोड़ी सी ब्राइटनेस टोन डाउन हो जाती है, आपकी आंखों को सूदिंग लगता है देखने में. तो इन वीडियो डिपार्टमेंट एंड साउंड डिपार्टमेंट आई वुड गिव दिस टीवी 4.5, क्योंकि ये वाकई में इसका पैनल और इसकी साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी है. इस डिपार्टमेंट में आपको कोई भी इस टीवी से कंप्लेंट नहीं होगी. इसके अलावा गाइज, जब हम वीडियो क्वालिटी की बात कर ही रहे हैं, तो वीडियो क्वालिटी के लिए आपकी स्ट्रीमिंग बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, जो और स्ट्रीमिंग होती है आपके वाईफाई से. तो इस टीवी में डुअल बैंड वाईफाई आता है. डुअल बैंड वाईफाई मेरे लिए इसलिए इंपॉर्टेंट हो गया था बिकॉज मैंने इस चीज़ को एक्सपीरियंस किया कि डुअल बैंड वाईफाई क्यों इंपॉर्टेंट है. अभी कुछ दिन पहले मैं इस टीवी को सिर्फ 5 GHz बैंड पे यूज़ करता हूँ, 2.4 GHz पे नहीं यूज़ करता हूँ. बिकॉज अगर 2.4 GHz पे यूज़ करता हूँ तो उसकी स्पीड ऑलरेडी 1/3 हो जाती है. लाइक लेट्स से कि अगर मैं जियो फाइबर का 399 वाला प्लान यूज़ कर रहा हूँ तो उसमें 30 Mbps मेरी स्पीड आती है. तो अगर मैं 2.4 GHz पे यूज़ करूँगा तो मैक्सिमम 10 Mbps इस टीवी को स्पीड मिलेगी. सो अगेन यू नो, जब मैंने 2.4 GHz का बैंड इसमें ऐड कर दिया तो आई स्टार्टेड नोटिसिंग कि टीवी बफर कर रहा है. बार बार मैं कोई भी कंटेंट स्ट्रीम कर रहा था, 4K कंटेंट स्ट्रीम कर रहा था, ये बफर कर रहा था. सो देन आई रियलाइज कि मैंने कितनी अच्छी चॉइस, कितना अच्छा डिसीजन लिया, क्योंकि ये मेरा एक स्टैंड अलोन टीवी ऐसा है कि इसको मैं सिर्फ ऑनलाइन कंटेंट के लिए ही यूज़ करता हूँ, प्राइम के लिए, यूट्यूब के लिए, नेटफ्लिक्स के लिए या स्ट्रीमिंग करने के लिए. तो डुअल बैंड वाईफाई इज़ अ मस्ट. इसलिए बहुत सारी ऑप्शंस सिर्फ इस फीचर्स की वजह से मेरी लिस्ट में से कट गई, चाहे वो नोकिया हो, चाहे वो ZX Pro हो, पहले वाला मॉडल, 2019 वाला मॉडल, या फिर और भी बहुत सारे ब्रांड्स. सो गाइज, वीडियो क्वालिटी में मैं इस टीवी को 4.5, ऑडियो क्वालिटी में मैं इस टीवी को 4.5 दूंगा. दोनों चीज़ों से आप बिल्कुल भी आपको इशू नहीं होगा. मैं आपको एक छोटा सा इसमें एक ऑडियो क्लिप चला के दिखा देता हूँ. आई मीन बाकी थोड़ी सी है जिंदगी, जगी धड़कन बनी जाना जिंदा. सो फ्रेंड्स, डॉल्बी एटमॉस ऑन हो या ऑफ हो, मेरे को कोई डिफरेंस तो इसमें पता नहीं लगा, बट साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी है, वोकल्स एक्सेलेंट हैं, बास एंड ट्रेबल इस टीवी में बैलेंस्ड हैं. तो आपको आई मीन यू वुड एब्सोल्युटली इंजॉय वॉचिंग म्यूजिक वीडियोज ऑन दिस टीवी. आई मीन हर तरीके से ये बहुत अच्छा है. और एज आई सेड, यू वोंट हैव कंप्लेंट्स एट ऑल इन दिस डिपार्टमेंट विद दिस टीवी. सो फ्रेंड्स, हम एक छोटा सा क्लिप चलता रहता है और हम बात करते रहते हैं. अब बात आती है फोर्थ फैक्टर की, जिसे हम कहेंगे वैल्यू फॉर मनी. सो गाइज, वैल्यू फॉर मनी में मैं इस टीवी को 5 out of 5 दूंगा, बिकॉज ये जो भी मेरी रिक्वायरमेंट्स थी उन सारे मोस्ट ऑफ द बॉक्सेस को इसने राइट टिक किया. आई वॉन्टेड अ टीवी विद डुअल बैंड वाईफाई जो इसमें था. इसमें बहुत ही एक डिपेंडेबल कंपनी का पैनल लगा है, जो एक टीवी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, बिकॉज जब भी हम टीवी खरीदते हैं, एक लार्ज अप्लायंस है, गैजेट है, तो और इसको हमने रोज़ यूज़ करना है, डेली यूज़ होना है, और हम चाहते हैं कि हम इतने पैसे अगर हम खर्च कर रहे हैं, लेट्स से कि मेरा जो बजट था, आई डिडंट वांट टू एक्सीड 40,000 rupees, सो आई वांटेड टू गेट एवरी पेनीज वर्थ. सो दिस टीवी एब्सोल्युटली डिलीवर्स दैट. It has all the features that I needed. It had very good video quality and audio quality. Plus the dependability of LG that came with this TV. So that is another, plus point. Also guys, थोड़ा सा एक मैं इसको वीडियो को थोड़ा सा एक्सटेंड करते हुए मैं आपसे एक और बात कर देता हूँ, बिकॉज अ लॉट ऑफ पीपल वर कंप्लेनिंग अबाउट के इस टीवी में डार्क पैचेस हैं या कुछ और इशू है, तो उसके बारे में भी मैं आपसे बात कर लेता हूँ. एक हम वीडियो प्ले करते हैं जिसमें थोड़ा सा डार्क सीन्स होंगे, और मैं बिल्कुल लाइट बंद करके भी उस वीडियो को प्ले करके दिखाऊंगा. सो फ्रेंड्स, मैंने अब रूम की लाइट्स बिल्कुल ऑफ कर दी हैं, बिकॉज काफ़ी जनों का मैं वीडियो देख रहा था और बहुत जने कंप्लेन कर रहे थे कि इसमें बैक लाइट ब्लीड का इशू है, ये सारी चीज़ें हैं, बट ऐसा कुछ भी नहीं है. इस टीवी में बहुत बैकलाइट ब्लीड का कोई भी इशू नहीं है. इस टीवी में
आप कंप्लेन आप को कभी कभी कंफ्यूजन होती है आईपीएस ग्लो को आप बैकलाइट ब्लीड से कंफ्यूज कर देते हैं, तो ये दोनों एक बिल्कुल डिफरेंट चीज़ें होती हैं। एक आईपीएस पैनल में ग्लो ऑलवेज एंड ऑलवेज रहेगा बिकॉज इसके साइड्स में से एलईडीज ग्लो करती हैं और फिर आपको पिक्चर प्रोड्यूस करती हैं। सो आप उस चीज़ के बारे में नेट पिकिंग मत करिए, इस टीवी में कोई किसी भी तरह का कोई इशू नहीं है। आप कैमरे में देख रहे होंगे कि आपको साइड में से हल्का सा ग्लो दिख रहा होगा और मेरे को बिल्कुल भी ग्लो विजिबल नहीं है वो, और मैं बिल्कुल एब्सोल्युटली डार्क एनवायरनमेंट में हूँ तो उसमें भी वो मेरे को ग्लो विजिबल नहीं है। तो ये सिर्फ एक नेट पिकिंग हो जाती है। अब ये देखिए मैं स्टैंडर्ड मोड पे विविड मोड पे आ गया हूँ, इस पर 100% बैकलेट है और बहुत अच्छे ब्लैक्स हैं। देखिए माइनर ग्लो है, अगर मैं वो भी साइड्स में से देखूँ तो साइड में हल्का सा माइनर ग्लो है बट वो मेरे को बिल्कुल भी बॉदर नहीं कर रहा है वीडियो क्वालिटी में। सो आप नेट पिकिंग मत करिए। अगर आपको ये चीज़ ये प्रोडक्ट आपके आपने जीरो इन कर रखा है तो आई वुड से कि ये बहुत अच्छी चॉइस है, आई हाईली रिकमेंड दिस प्रोडक्ट। देखिए अभी आपको दिखाया था ना वो, दैट इज़ आईपीएस ग्लो, वो चीज़ मेरे को सिर्फ कैमरे में नज़र आ रही है, अदरवाइज मेरे को बिल्कुल भी वो नज़र नहीं आ रहा है वो आईपीएस ग्लो। विद माई नेकेड आई आई जस्ट कैन नॉट सी इट, और मैं बहुत ही अच्छे तरीके से बारीक तरीके से किसी भी चीज़ को देखता हूँ तो मेरे को इसमें किसी भी तरह का वो इशू नहीं लगा। और होता क्या है कि जब आपने बहुत सारी चीज़ें आप कंपेयर कर रहे होते हैं, आप बहुत ज़्यादा कंपेयर मत करिए। दिस टीवी चेक्स मोस्ट ऑफ द राइट बॉक्सेस फॉर मी। आई होप कि अगर आप भी इस रेंज में कोई टीवी देख रहे हैं तो आपके लिए भी ये बहुत सूटेबल रहेगा। बिकॉज मैं ये इनपुट इसलिए दे रहा हूँ बिकॉज मैं भी बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज था और मेरे को भी समझ में नहीं आ रहा था। आई लिटरली हैड पेन इन माई आईज, आई वॉच सो मैनी वीडियोज एंड रिव्यूज एंड एवरीथिंग, एंड आई हैड अ चैट विद माई फैमिली मेम्बर ऑल्सो अबाउट दिस, एंड वी हैड यू नो ओवर नाइट कन्वर्जेशन रिगार्डिंग विच टी वी टू गो फॉर, एंड इवेंचुअली ऑल ऑफ अस वर कन्फ्यूज कि विच टी वी टू गो फॉर बिकॉज देर आर सो मैनी ऑप्शन एंड वी गॉट कन्फ्यूज एंड एनी बडी विल। सो आई वॉन्टेड टू गिव यू दिस इनपुट सो दैट यू नो कि आपको भी थोड़ी सी हेल्प आउट हो जाए ये डिसीजन लेने में, बिकॉज इस टी वी के बारे में कोई बहुत ज़्यादा रिव्यूज नहीं है, देर इज़ नॉट मच इन्फॉर्मेशन अवेलेबल। जो दो तीन वीडियोज मैंने देखे और मेरे को अच्छे लगे जिन लोगों के, वो मैं अपने इस डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। सो फ्रेंड्स इन टर्म्स ऑफ लुक्स आई वुड गिव दिस टी वी 3.5, 3.5 और 3.8 आउट ऑफ 5, एंड इन टर्म्स ऑफ फीचर्स आई वुड गिव दिस टी वी 5 आउट ऑफ 5। इन टर्म्स ऑफ वीडियो क्वालिटी एंड ऑडियो क्वालिटी आई वुड गिव दिस टी वी 4.5 आउट ऑफ 5, एंड गाइज वैल्यू फॉर मनी इज 5 आउट ऑफ 5। सो गाइज अगर मैं ओवरऑल पैकेज की बात करूँ तो मेरे लिए टी वी बहुत अच्छा पैकेज रहा। मैं अपने बजट में रह के मैं ऐसा प्रोडक्ट चूज कर पाया जो मेरे मोस्ट ऑफ द राइट बॉक्सेस को चेक करता है। सो गाइज आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा, एंड हैप्पी व्यूइंग गाइस। अगर आप टीवी देख रहे हैं इस रेंज में और 55 इंच आपको टीवी चाहिए, सो आई थिंक आप इस टीवी के साथ बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस लेंगे, एंड इसके साथ सारे फीचर्स बहुत फ्लूइड है, हर तरीके से बहुत अच्छा है। मेरे को 3 दिन से मैं इसे टीवी को यूज़ कर रहा हूँ और मैं ये इनपुट अपनी तरफ से देना चाहता था सो दैट यू नो अ लॉट ऑफ पीपल आर लुकिंग फॉर सच इनपुट्स इस टीवी के बारे में। सो आई होप माई बिट वुड हेल्प यू गाइज, एंड दैट्स इट फॉर नाउ। टेक केयर फ्रेंड्स, हैव अ वंडरफुल इवनिंग।